बेसिक है। ये सारे पैकेज है। पैकेज इसको कहता है जो हर चीज़ एक ही जगह में उसको बोलता है पैकेज। तो ये पैकेज यूनिट है। इसके अंदर कंडेंसर कॉयल, एवापोरेटर कॉयल, ये जो है ना एवापोरेटर कॉयल है, ये हमारा ब्लूअर मोटर है, ये बेल्ट है वो ब्लूअर है, ठीक है। और इसका कंट्रोल पैनल है, इसमें जो है ना ये पीसीबी है, ट्रांसफार्मर है, यूबीएम है, कंडक्टर है। ये कंडक्टर ब्लूअर मोटर का है, ये कंडेंसर फैन मोटर का है, ये दो कंडक्टर जो है ना दो कंप्रेसर का है, थर्मोस्टेट का है, ये बीएमएस पे भी कंट्रोल किया जाता है और अभी इसका थर्मोस्टेट से कंट्रोल हो रहा है। और हमारा ये जो है ना कंडेंसर है, हम दिखाएंगे कि कंडेंसर फैन मोटर, ठीक है। इधर हमारा दो कंप्रेसर है,